नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं डॉक्टर अविनाश झा, कंसल्टेंट होम्योपैथ। आज मैं दूसरी एक ड्रॉप लाया हूँ जिसका नाम है नेज़ल ड्रॉप। ये आपके जैसे किन्हीं को बहुत छींकें आती हैं, बहुत नाक में जैसे पॉलिप हो जाता है, होता है मस्सा हो जाता है नाक में, सांस लेने नहीं आता है, नाक बंद हो जाता है, नाक में इरिटेशन होता है, उसके लिए एक बेस्ट नज़ल ड्रॉप है एवीएस कंपनी की, जिससे हम नाम बोलते हैं नोज ऑन। ये आपको, ये देख सकते हैं आप, ये नज़ल ड्रॉप है नोज ऑन। अगर छींक बहुत आ रही है, साइनोसाइटिस की अगर आपको प्रॉब्लम है, तो उसमें ये बहुत कारगर है। इसके अंदर कंपोजिशन जो है वो है थूजा, हाइड्रेस्टिस, इक्विलेप्टस एक्सेट्रा। इनको आपको 2 से 3 ड्रॉप रोज डालनी है नाक में। इसकी प्राइस है 50 रुपीज़ और ये एवीएस की कंपनी है।